I haven't felt this nervous while baking ever in my life before, but I don't. Amazing. I don't want to make a mess, वरना मम्मी से डांट पड़ जाएगी. Why am I so Hi guys, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. I hope you all are doing fine and you've read by the title what today's video is going to be about. And I'm super, super, super excited for today's video. So for those who don't know, I really, really enjoy cooking and baking a lot. Just a little backstory. It was back in class 7th or 8th when I first started cooking. And then I got into baking and I would really, really enjoy cooking or baking something new almost every week. And I just loved it. But it has been a very, very long time that I haven't cooked or baked something. Almost an year now, because of the office and the other stuff, I just don't get much time now. So it's my birthday and I decided to bake a cake for myself and take you guys along the process. I hope you enjoy this video. And also, back in the day, I made an Instagram page, Flavored Life 12. So that's my Instagram page wherein I used to post all the pictures of the food that I used to cook and bake, so you can definitely check it out. I'll link it in the description box below as well. I haven't learned cooking or baking from anywhere. It's all self-taught, so I really wanted to make this video on my birthday. So yes, here I am, and I'm very, very nervous also about it. I don't know why, but yeah, we'll begin with the video and we'll see how it goes. So the cake that I'm planning to make today are the bento cakes that are really, really trendy all over the internet these days. You must have seen these cute little cakes over Pinterest, Instagram, everywhere. They're very, very trendy. So I think they are Korean inspired tiffin box cakes, if I'm not wrong, but they look very, very cute and I just wanted to make them. They look really, really cute. So yeah, I'll be making the bento cakes today and I've planned to make 4 bento cakes. So let's see how it goes and I hope they turn out good. But before beginning with the process, I will just go and preheat my microwave so that by the time my cakes are ready to go into the microwave, my microwave is preheated and all ready to go. And meanwhile, I want you guys to go down and subscribe to my channel, press that red button and press the notification bell right next to it so that you get notified every time I upload a new video. Go quickly subscribe to the channel and I'll be right back after preheating the microwave. So now we are all set to start the video. I have put on my apron and now without any further blabbering, let's just dive right into the video. So first things first, we will make the cake sponge. So I'm not making the cake sponge from scratch today for two reasons. First is that I am more excited about decorating the cakes than the taste or the sponge. So, and secondly, I don't have a lot of time because I have to go somewhere and I just have 2 to 3 hours and I have to complete all this within that. So I have taken the cake premix and I'm taking this one. This is the red velvet premix from Bake King and it is eggless. So I got this one. And yeah, we'll start making the cake sponge now. Here I have the weighing scale and I'm gonna measure all the ingredients according to the measurement that is given here. So this is a 1 kg pack, but I'm gonna use only half of it. Wow, it smells very, very tasty. So yeah, I'll just measure 500 grams of the cake premix. Now that the premix is in the bowl, I think 250 grams is also more than enough for 4 cakes. No. Ho jayega. Okay. तो मैंने 250 ग्राम्स केक मिक्स लिया है क्योंकि बोल में डालने के बाद आई फील अभी इसमें ऑयल एंड वाटर ऐड होगा तो इट विल बी मोर देन इनफ फॉर 4 लिटिल केक्स एंड आल्सो बिकॉज हम घर पे 3 ही लोग हैं मैं मम्मा और भाई और हम लोग ज़्यादा केक खा भी नहीं पाएंगे फिर वेस्ट हो जाएगा तो बेटर है कि आई यूज़ ओनली 250 ग्राम्स ऑफ द केक मिक्स एंड अकॉर्डिंग टू दिस आई हैव टू यूज़ 240 ग्राम्स ऑफ रिफाइंड ऑयल फॉर 1 kg. So according to that, I have to use about 62-63 grams of
oil for 250 grams. So I have my refined oil here, and I will put in 62 to 63 grams of oil in this. So the oil is in. I don't want to make a mess, वरना मम्मी से डांट पड़ जाएगी. एंड वाटर वी हैव टू ऐड 500 ग्राम्स ऑफ वाटर टू 1 केजी. सो आई हैव टू ऐड अबाउट 125 ग्राम्स ऑफ वाटर इन दिस. सो अकॉर्डिंग टू द इंस्ट्रक्शंस हियर आई जस्ट हैव टू ऐड दीज थ्री थिंग्स एंड नाउ आई हैव टू मिक्स इट एंड देन आई हैव टू बेक इट फॉर 35 मिनट्स. ओके सो वील डू दैट. वेइंग स्केल का काम हो गया. यू गो टू दिस साइड. सो यूजिंग अ स्पैचुला नाउ आई विल जस्ट मिक्स इट ऑल टुगेदर सो दैट देर आर नो लम्स एंड एवरीथिंग इज वेल कम्बाइंड. इट लुक्स वेरी वेरी प्रिटी. वाओ इट द कलर इज डीपनिंग एज आई मिक्स एंड इट इज टर्निंग अ वेरी ब्यूटिफुल रेड कलर. आई थिंक इट विल बी नफ फॉर 4 केक्स. But if in case it is not, I will just mix up a little more batter. It will hardly take 5 minutes. And the batter is now mixed properly and there are no lumps in here. And you can see the color. It looks very, very pretty. It smells very tasty and I'm already excited to taste the cake. Okay, so for the cake tins, I got these two cute little 4-inch cake tins. And I have already washed them. I'll just wipe off the water from here. So I just got two tins and I'll bake them. Okay, the oven is done. So I got just two tins and I will bake in the batch of two. So I'll take some butter and I will grease my tins. Side se bhi aur bottom se bhi acche se grease kar lenge. ताकि जो केक है हमारा वो स्पंज स्टक ना हो इसमें एंड इट कम्स आउट क्लीन. आई विल डू द सेम ऑन द अदर टिन इज वेल. सो आई हैव ग्रीस्ड माय केक टिन्स नाउ एंड नाउ आई विल कट आउट अ पीस ऑफ पार्चमेंट पेपर एंड आई विल प्लेस इट एट द बॉटम ताकि नीचे बॉटम से जो स्पंज है वो बहुत ही इजीली निकल के आए. बिल्कुल कोई चांस नहीं देना है स्टक होने का. तो इससे मुझे 4 पीसेस मिल जाएंगे. आई हैवन्ट फेल्ट दिस नर्वस वाइल बेकिंग एवर इन माई लाइफ बिफोर बट आई डोंट नो इफ इट इज़ बिकॉज ऑफ द कैमरा और समथिंग. आई एम वेरी वेरी नर्वस बट या इट इज़ द परफेक्ट साइज. तो मैंने ये पार्चमेंट पेपर नीचे लाइन कर दिया है दोनों केक टिन्स में कर लूँगी. So now my cake tins are all ready for the batter to get in. So my entire cake mix is almost about 1000 grams, that is 1 kg. So I will divide it into 250 gram each in both the tins. And I will leave 500 grams for the next batch. तो यहाँ पर थोड़ी सी मिसकैलकुलेशन हो गई है. मैंने केक का बैटर जब वे किया तो मैं ये भूल गई कि उसके साथ साथ ये बाउल का भी वेट आ रहा था. तो 250 ग्राम्स करके दो टिन मेरे भर गए हैं और बैटर अब ख़त्म हो गया है. तो व्हाट आई विल डू इज़ आई विल जस्ट पॉप दीज टू टिन्स इनटू द ओवन एंड आई विल मेक द बैटर अगेन फॉर द अदर टू. आई विल जस्ट टैप इट अ लिटिल बिट एंड नाउ विल गो put them into the oven and meanwhile I'll make the batter again and I'll just catch you in a bit. It has been 10 minutes since the cakes are in the microwave. मैंने check किया but अभी वो नहीं हुए हैं. It will take a bit time. तो अब मैं तब तक अपनी frosting ready कर लेती हूँ. तो I'm taking this bowl. तो मैं whipped cream की frosting करूँगी अपने cakes पे and for that I've got this क्रीम बेल विप टॉपिंग. ये whipping cream है. मैं इसको काफ़ी बार use कर चुकी हूँ. इसमें sugar already added होती है तो आई डोंट हैव टू ऐड दिस शुगर माई सेल्फ एंड मैंने इसको फ्रीज़र से बाहर निकाल दिया था थोड़े टाइम पहले ताकि ये थोड़ा सा थॉ हो जाए और एकदम आइस ना रहे इसमें और मतलब थोड़ा सा ये विपिंग के लिए बेहतर हो जाए. तो मैं वैसे तो जब विप करती थी तो आई यूज़ टू कीप इट ओवर अ बोल ऑफ आइस बट अभी तो विंटर्स हैं तो मेरे ख्याल से ऐसे भी चल जाएगा काम. तो मैं थोड़ी सी विपिंग क्रीम बाउल में मैंने ले ली है. ओ गॉड
डोंट माइंड माई क्लम्जीनेस, आई एम वेरी वेरी क्लम्जी. तो मैंने ये कम हो जाएगी क्या, थोड़ी सी और ले लेती हूँ. तो मैंने व्हिपिंग क्रीम अपने बाउल में ले ली है. ये टर्निंग टेबल है, थोड़ा केक डेकोरेशन वगैरह के लिए भी इजी रहेगा. तो मैंने ये व्हिपिंग क्रीम ले ली है अपने बाउल में. अब मैं इसको व्हिप करना स्टार्ट करूँगी. ये मेरा इलेक्ट्रिक ब्लेंडर है, मॉफी रिचर्ड्स का है ये. तो मैं सबसे पहले लोएस्ट स्पीड से स्टार्ट करूँगी एंड ग्रेजुअली आई विल मूव ऑन टू मोर स्पीड. और मैं तब तक इसको व्हिप करूँगी जब तक स्टिफ पीक्स ना बन जाए. सो लेट्स गो. तो आप देख सकते हैं स्टिफ पीक्स फॉर्म हो गई है और मेरा व्हिप क्रीम रेडी है. तो अभी मैं शूट कर रही थी और मैं फिर से अपना माइक्रोफोन ऑन करना भूल गई थी, तो थैंक गॉड मैंने चेक कर लिया. बट या थोड़ा सा लाइट का प्रॉब्लम हो रहा है शायद, आई थिंक. फिर भी ठीक है क्योंकि पीछे से धूप पड़ रही है, बट आई थिंक इट वुड डू फाइन. ये मेरे 4 केक्स हैं, रेडी हैं. 2 एकदम परफेक्ट बने हैं, फ्लैट टॉप विदाउट एनी क्रम्स. बट 2 मेरे केक टिन में स्टिक हो गए थे, प्रॉबेबली बिकॉज ऑफ द माइक्रोवेव टेम्परेचर थोड़ा सा फ्लक्चुएट हो गया था, तो उसके चक्कर में मेरे ख्याल से ये ऐसा हुआ होगा. बट एनीवेज ये तो क्रम कोट में ठीक हो ही जाएगा. मैं अपने टर्न टेबल पर एक पार्चमेंट शीट प्लेस कर लूँगी. इसको मैं लेयर करूँगी. आई थिंक आई विल डू 3 लेयर्स. और ये पार्ट है जिसमें मैं सबसे ज़्यादा मेस करती हूँ, बट आई विल ट्राई टू डू इट प्रॉपरली. सो एक लेयर कट गई है, अब एक कट और करना है. अब मैं अपने केक की क्रम कोटिंग स्टार्ट करूँगी. सबसे पहले मैं थोड़ा सा क्रीम बेस पे लगा के आई विल टेक द फर्स्ट लेयर. ओके, प्लेसिंग द नेक्स्ट लेयर ऑन टॉप. फ्रॉस्टिंग स्टार्ट हो गई है बट मुझे अभी तक कोई आइडिया नहीं है कि मैं कैसे इनको डिज़ाइन करने वाली हूँ, लाइक द कलर और वॉट एवर द डिज़ाइन आई विल मेक ऑन टॉप. वो मैंने अभी तक डिसाइड नहीं किया है, बट आई गेस आई विल जस्ट गो विद द फ्लो. जैसे जैसे अच्छा लगेगा वैसे वैसे बना दूँगी. मैं एक स्क्रैपिंग टूल की हेल्प से इसको थोड़ा सा स्मूथ करूँगी. फर्स्ट केक की आइसिंग हो गई है. अभी मुझे नहीं पता कि मैं इसे किस कलर में और क्या डिज़ाइन रखने वाली हूँ, तो मैं अभी इसको फ्रिज में रख दूँगी थोड़ा सा सेट होने के लिए. उसके बाद वी विल सी व्हाट टू डू विद दिस. आई होप आई डोंट ब्रेक इट, आई एम वेरी वेरी नर्वस एंड स्केयर टुडे. ओके, सो या द फर्स्ट केक्स आइसिंग इज़ डन. अभी मैं शायद इसके ऊपर एक दूसरे कलर की व्हिप क्रीम से कोट करूँगी, बट फॉर नाउ इट इज़ डन, आई विल जस्ट बी बैक. अब मैं सिमिलरली अपने बाकी सारे केक्स को भी लेयर और आइस कर लूँगी. सुबह का स्टार्ट किया हुआ, शाम हो गई है, बहुत टाइम लगा है. ओके, तो मैंने थोड़ा सा व्हिप क्रीम लिया है एक बाउल में और मैं इसको ब्लू कलर करूँगी. और मैं सिर्फ एक या दो ड्रॉप डालूँगी बिकॉज़ आई वांट दोस पेस्टल कलर्स, तो बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करूँगी. तो अब मैं एक स्पून की हेल्प से इसको पूरा मिक्स करूँगी. अगर मुझे कलर डार्क करना होगा तो मैं फिर ऐड कर लूँगी कलर, बट एक ही बार में नहीं ऐड कर रही वरना ज़्यादा डार्क हो जाएगा, तो मुझे वो नहीं चाहिए. वाह, इट इज़ अ वेरी प्रिटी कलर, बहुत सुंदर आ रहा है. मैंने पूरा एक ड्रॉप भी नहीं डाला था, थोड़े से कलर से. इट गिव मी अ वेरी वेरी प्रिटी कलर. अच्छे से पूरा मिक्स करूँगी पहले. अब व्हाट आई एम गोना डू इज़ मैं इसको ये ब्लू आइसिंग से कवर करूँगी.
I will make this cake blue. तो मैंने अपने केक के साइड्स बिल्कुल स्मूथ करे हैं और टॉप में मैंने थोड़ा सा टेक्सचर दिया है और ये फॉल्ट लाइंस दी हैं साइड में, ऊपर एकदम स्मूथ नहीं किया है क्योंकि मैंने पिंटरेस्ट पे जो इमेजेस देखी थी उसमें ऐसे डिज़ाइन काफ़ी थे केक में, तो इसको मैं ऐसे रखूँगी। अब मैं अपना दूसरा वाला केक भी ब्लू करूँ, नहीं हाँ तो ये मेरा हो गया है। अभी जो डिज़ाइनिंग करनी है वो मैं लास्ट में करूँगी क्योंकि वो मैंने अभी सोचा नहीं है कि व्हाट आई एम गोना डू। तो फिलहाल के लिए इसकी आइसिंग, फिर से इसकी आइसिंग हो गई है। तो मैंने उसी सेम बाउल में थोड़ी सी विप क्रीम और ली है। अब मैं इस ब्लू में ऐड करूँगी थोड़ा सा रेड कलर ताकि ये थोड़ा सा पर्पल कलर हो जाए और मैं अपना दूसरा केक पर्पल कलर करूँगी। सो आई एम टेकिंग अ ड्रॉप ऑफ रेड कलर एंड नाउ आई विल मिक्स इट। उसके बाद अगर मुझे और चाहिए होगा जो भी कलर तो मैं उस अकॉर्डिंग मिक्स कर लूँगी। कलर अच्छा लग रहा है बट आई थिंक आई वुड नीड अ लिटिल बिट ऑफ ब्लू मोर, ज़्यादा पिंक लग रहा है तो मैं इसमें थोड़ा सा ब्लू और ऐड कर लूँगी। मैं बहुत ज़्यादा बात नहीं कर रही हूँ इस वीडियो में बिकॉज मैं बिल्कुल ही केक बनाने में बिजी हो गई हूँ। तो ये बहुत ही प्रिटी एक लैवेंडर कलर मुझे मिला है एंड दिस इज़ व्हाट आई वाज लुकिंग फॉर। तो अभी जो मेरा प्लान चल रहा है वो ये है कि मैंने एक ब्लू किया है उसमें थोड़ा रेड मिक्स करके लैवेंडर बनाया है। अब नेक्स्ट टाइम मैं थोड़ा ज़्यादा रेड मिक्स करके लाइलैक सी शेड बनाऊंगी और उसके बाद मैं ज़्यादा रेड देके पिंक या फिर रेड करूंगी। तो दिस इज़ द कलर दैट केम आउट, इट इज़ अ वेरी प्रिटी लैवेंडर कलर। तो अब मैं इसको फ्रॉस्ट कर लूँगी। ओके, सेकेंड केक भी हो गया है आइसिंग पूरी। तो ये मेरा थर्ड केक है। अब थर्ड केक के लिए मैं इसमें थोड़ा रेड ऐड करूँगी और इसको एक लाइलैक शेड दूँगी। ठीक है, तो दिस इज़ द कलर दैट आई वॉज लुकिंग आउट फॉर। ये बन गया है एकदम बहुत ही प्रिटी सा लाइलैक कलर। तो अब मैं इससे अपने इस वाले केक को फ्रॉस्ट कर लूँगी। आई होप ये फ्रॉस्टिंग कम ना पड़ जाए बट लेट्स सी। तो अब मैं इससे इसको फ्रॉस्ट कर लूँगी। तो मेरे तीन केक्स की आइसिंग हो चुकी है एंड दे लुक वेरी वेरी ब्यूटीफुल। जैसे मुझे पेस्टल कलर्स चाहिए थे वैसे ही हुए हैं। अब मुझे लास्ट केक चाहिए पिंक कलर, तो मैं इसमें थोड़ा सा और विप क्रीम लेके आती हूँ एंड देन आई ऐड रेड कलर एंड आई मेक इट अ वेरी प्रिटी पेस्टल पिंक। आई होप बन जाए क्योंकि इसमें ऑलरेडी थोड़ा पहले से ब्लू है मिक्स्ड। ये मैंने दूसरा बाउल नहीं लिया, मैं उसी बाउल में कलर बना रही हूँ। आई होप पिंक में दिक्कत ना आए क्योंकि पहले से जो ब्लू एडेड है उसकी वजह से मे बी, बट आई थिंक हो जाएगा, लेट्स सी। हाँ बनने लग गया है, यही पिंक चाहिए था, एकदम पेस्टल पिंक, बहुत सुंदर लग रहा है। चलो जी, फोर्थ कलर भी रेडी है। अब हम अपना फोर्थ केक फ्रॉस्ट करेंगे। सबसे पहले मैं अपनी नाइफ साफ़ कर लेती हूँ और ये भी साफ़ कर लेती हूँ। विल टेक अ फोर्थ केक नाउ। तो मेरे चारों केक्स की आइसिंग कंप्लीट हो गई है फाइनली। अब मैं इनको डेकोरेट करने का सोचती हूँ कि क्या लिखना है, क्या बनाना है इस पर। तो मैंने ये डिस्पोजेबल डिस्पोजेबल पाइपिंग बैग लिया है। मैं इसे आगे से थोड़ा सा कट कर लूँगी और अब मैं इसमें अपनी पाइपिंग टिप डालूँगी। I
आई डोंट नो द नेम्स ऑफ द पाइपिंग टिप्स, बट मेरा जो पैक है पाइपिंग टिप्स का उसमें दिस इज़ द नंबर 8 टिप। तो मैंने अपनी पाइपिंग नोजल इंसर्ट कर ली है पाइपिंग बैग में। नाउ आई विल गेट वाइट विप क्रीम फॉर दिस। सबसे पहले मैं वाइट से कुछ करूँगी। मैंने वाइट विप क्रीम लिया है अपने पाइपिंग बैग में। सो माई पाइपिंग बैग इज़ रेडी एंड नाउ आई विल पाइप सम डिज़ाइन टू इट। वॉट आई डोंट नो नाउ, बट आई विल डू समथिंग। आई विल शिफ्ट टू साइड। अब मैं यही बाकी के केक्स पे भी करूँगी। बाप रे, बहुत ही मैसी हो गया इधर सब कुछ। ओ गॉड, बस मेरे केक गिर ना जाए। पता चला इतनी मेहनत करने के बाद गिर गया, देन आई विल सिट एंड क्राई। इसके बाद मैं इनको डायरेक्ट इनके बॉक्सेस में ही शिफ्ट करूँगी, वरना तो मुझे लग रहा है कि मैं इनको इतनी बार पिकअप करने में ही गिरा दूँगी। आई बॉट दीज बॉक्सेज ऑन Amazon, तो मैं इसमें ही ट्रांसफ़र कर दूँगी एक एक को। आई होप आई एम सक्सेसफुल, विश मी लक। वन डाउन, 3 to go। थोड़ा सा आइसिंग मैंने मैस कर दिया साइड से, बट ठीक है, कोई बात नहीं, इतना चलेगा। ओ गॉड, दिस इज़ गिविंग मी पैनिक अटैक्स। ओके, 2 down। अब तो मैं इसे ट्रे पे ही करने वाली हूँ। बिल्कुल मेरे को हिम्मत नहीं है कि मैंने 2 बार उठाऊँ, तो मैं ट्रे पे ही करूँगी। जय माता दी। ओके, पार्चमेंट। ओ गॉड, आई एम सो कन्फ्यूज्ड राइट नाउ। आई डोंट नो व्हाट आई एम डूइंग, व्हाट आई एम सपोज टू डू। आई एम जस्ट मेकिंग अ मेस आउट ऑफ एवरीथिंग। ओके ओके, व्हाट आई एम गोना डू दिस टाइम इज आई विल प्लेस इट ऑन द पार्चमेंट फर्स्ट। नाउ आई विल स्लाइड इट इन टू द बॉक्स। यस, दिस वॉज अ बेटर ऑप्शन। आई शुड हैव डन दिस अर्लियर, बट कोई बात नहीं, ठीक है। 3 done, लास्ट 1 to go। आई विल कट द पार्चमेंट लिटिल बिट रफली, क्योंकि ज़्यादा बड़ा लग रहा है। नाउ आई एम गोना राइट वॉट एवर आई हैव टू राइट योर। आई थिंक आई विल गो फॉर अ डार्क ब्लू। तो मैं विप क्रीम लेके आती हूँ। वेट, सो आई हैव टेकन विप क्रीम अगेन इन अ क्लीन बाउल एंड अब मैं इसमें ब्लैक कलर ऐड करूँगी। They are not coming out only. My fingers are paining now. So I have taken black in my bowl. Now I will add a little bit of blue to it. Amazing. God, why am I so glad? Oh God. I need to clean it up. Please ignore the mess. I'm very very clumsy और आवाज़ तो कुछ ज़्यादा ही हो जा रहा है। तो मैंने ब्लैक और ब्लू ले लिया है, अब मैं इसे मिक्स करूँगी। आई थिंक आई विल नीड अ लिटल मोर ब्लैक, क्योंकि ये ज़्यादा ही ब्लू हो गया है। वो ब्लू का जो एक्सीडेंट हुआ था ना अभी यहाँ पे, उसके वजह से। तो थोड़ा सा ध्यान से मैं, is it something I am doing wrong? How are we supposed to take them out? yeah, I wanted this sort of a color, kind of grayish blue. yeah, thank god, if after all this disaster I would have not gotten the color what I have wanted, I would be really pissed. Okay, finally we got somewhere. So I have taken this round tip to write something. And disclaimer, this is the part I was most scared about since the beginning, because I am very very bad when it comes to writing on the cakes. Let's see how this goes. I'm starting with the blue cake first. I will write happy on it and I will write it in block letters, क्योंकि cursive on a cake is not something I could do. तो मैं try भी नहीं करूँगी। पहले मैं toothpick से लिखूँगी, उसके ऊपर मैं फिर cream से लिखूँगी।
ओके आई एंडेड अप राइटिंग कर्सिव एनीवेज, वो कैप्स में जगह कम पड़ गई थी तो इस पे आ गया, तो आई ट्राइड राइटिंग हैप्पी ऑन दिस, आई थिंक इट लुक्स गुड. नाउ आई विल राइट बर्थ डे ऑन दिस वन, birthday on this I will just draw a big heart in the center and I have these colorful sprinkles, I will sprinkle this on top of the heart and on this one I will write 22 because I turned 22. So now I will sprinkle little bit of the colorful sprinkles on all four of the cakes. Okay, so my cakes are finally done and see how much mess I've made. Now I will quickly clean this mess and then I'll show you what the cakes look like. फाइनली इतनी मेहनत के बाद द केक्स आर रेडी एंड दे लुक प्रिटी प्रिटी गुड. जस्ट दैट वो जो ऊपर राइटिंग वाला पार्ट था, आई एम नॉट दैट मच इम्प्रेस्ड विद इट एंड बट आई ऑलरेडी न्यू दैट आई वोंट बी एबल टू डू इट प्रॉपरली, क्योंकि वो एक चीज़ है जो मुझसे नहीं हो पाती है, केक के ऊपर नहीं लिखा जाता है उतने नीटनेस से. बट अपार्ट फ्रॉम दैट द केक्स लुक वेरी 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 प्रिटी. आई एम वेरी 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 टायर्ड नाउ. आई स्टार्टेड इट अबाउट 11:30 इन द मॉर्निंग एंड नाउ इट इज़ 5:30, सो इट टुक मी ऑलमोस्ट 6 hours टू मेक दीज केक्स, बट दे लुक वेरी वेरी प्रिटी and I'm happy with how they turned out. So now I'm very excited to cut these cakes tomorrow. You guys might have already seen my birthday vlog. If you haven't already, then I will link it in the and also in the description box below, so make sure you check it out. And with this I would end today's video. I hope you liked this video, and if you did, please consider hitting the like button, share this video with your friends and family, and in the comments box drop your suggestions for what kind of videos you would like me to do next. Now I will see you super soon in my next video. Till then, stay safe, stay healthy, bye bye.